અમન ગ્રુપ દ્વારા જે ભાઈચારાને ભાવનાથી જે આજે બ્લડ કેમ્પનું આયોજન કર્યું છે એ બદલ તમામ ગ્રુપના સાથીઓને શુભેચ્છા પાઠવું છું એ બદલ એમનો આભાર પણ વ્યક્ત કરું છું કે આવો સંદેશ આખા દેશની અંદર ભાઈચારાનો જાય અને આજે મેં જોયું કે અહીંયા જે પણ તમામ સમાજના હિન્દુઓ મુસ્લિમ ખ્રિસ્તી પારસી સૌ લોકો અહીંયા રક્તદાન કરે છે કારણ કે રક્ત એવી વસ્તુ છે કે એ કોઈ ધર્મ નાત જાત પાત જોતું નથી અને અમન ગ્રુપ દ્વારા હું એવું પણ એ લોકોને આહવાન કરું છું કે ભવિષ્યની અંદર દેશ હિત માટે પણ જે પણ કાર્યક્રમો કરવા જનજાગૃતિના અભિયાનો કરવા હોય ડ્રગ્સ જનજાગૃતિ અભિયાન હોય દારૂ મુક્તિ અભિયાન હોય આવા બધા અભિયાનની અંદર આમ આદમી પાર્ટી અને અમારો સહયોગ હંમેશા તમને મળતો રહેશે ને અમે તમારી સાથે જ છે બાપુ દ્વારા જે અમન ગ્રુપનું આયોજન કરી અને જે સારી કામગીરી કરે છે મજર બાપુ એક શક્તિશાળી વ્યક્તિ છે અને એના એના સાથે યુવાનો જોડાયેલા છે એટલે એનાથી બધી જ તાકાતથી બધું કામ થઈ શકે છે એટલે મજર બાપુ એક એવી વ્યક્તિ છે કે જે ધારે એ કરી શકે એવા છે એટલે મજર બાપુને પણ હું શુભેચ્છા અને શુભકામના પાઠવું છું કે ભવિષ્યની અંદર આપણ રાજનીતિમાં આવો અને આગળ વધો અને સક્રિય થાવ અને કોર્પોરેટર બની અને વિસ્તારના કામ કરો મેરા નામ ઈરફાન कल का आप कहाँ पर आए और क्या प्रोग्राम है? ये अमन ग्रुप की तरफ से एक ब्लड डोनेशन कैम्प रखा गया है और इस प्रोग्राम को हम तमाम ग्रुप के लड़कों ने मिलकर के ऑर्गेनाइज किया है। तो यहाँ पर काफ़ी में युवा लड़के दिख रहे हैं इसका क्या मतलब है? अलहमदिल्ला हम लड़कों का जो ग्रुप है इसमें टोटली जितने भी लड़के हैं सब अठारह प्लस और तीस के अंदर है सब तो तमाम लड़के यहाँ पर मौजूद है और सुबह में अलहदुल्लह नौ बजे से कैम्प शुरू हो चुका है और नौ बजे से डोनर आना भी शुरू हो चुके हैं युवाओं को क्या बोलना चाहते हो कि ब्लड कैम्प करना, करना जरूरी है ब्लड कैम्प भाई करना इसलिए ज़रूरी है कि ब्लड एक ऐसी चीज़ है जो इंसान देगा तो ही किसी को मिलेगा ब्लड एक ऐसी चीज़ है जिसे कोई खेती में या किसी मशीनरी में बनाया नहीं जा सकता तो अगर हमें आज पंद्रह अगस्त भी है तो अगर हमें ज़िंदा रहना है कई कई वक्त तक तो हम अपना खून किसी की रगों में दे करके भी जिंदा रह है सकते हैं अमन ग्रुप द्वारा क्या पैगाम देना अमन ग्रुप द्वारा यही पैगाम देना चाहता हूँ कि जो हमारे ग्रुप का नाम है वो है अमन अमन का मायने आता है सुकून चैन शांति प्यार मोहब्बत तो मैं यही पैगाम दूंगा कि तमाम लोग एक दूसरे से बिना धर्म देखे प्यार और मोहब्बत के साथ रहे और यही पैगाम में देना चाहता हूँ जी भाई अमन ग्रुप द्वारा ये जो प्रोग्राम किया गया है इसके अंदर हमारे ग्रुप के तमाम सभी ने बहुत मेहनत की है और ये एक चर्चा का विषय बन गया है पिछले एक महीने से सोशल मीडिया के माध्यम से एक छोटी पहल करने गए और पब्लिक के पॉजिटिव रिस्पांस के कारण ये बहुत ही अच्छा एक चर्चा का विषय बन गया और ये प्रोग्राम के अंदर हमने इस तरह से शुरुआत करी कि हमारे प्रोग्राम के अंदर सूरत के ऑलमोस्ट सारे नेता सारे इंस्टाग्राम स्टार सारे सामाजिक अग्रणी हर किसी ने हमको फुल सपोर्ट किया है हमारे इस प्रोग्राम के लिए सब ने एक एक वीडियो भी बनाया है और प्रोग्राम को सक्सेस करने के लिए सूरत के तमाम छोटे बड़े ग्रुप सभी जिम्मेदार सभी ने सपोर्ट किया है अमन ग्रुप का नाम अमन रखना कैसा आज मैं जहाँ तक सोचता हूँ कि देश में अगर अमन रहेगा तो देश प्रगति की तरफ आगे बढ़ेगा तो हमने हमारे ग्रुप का नाम अमन इसीलिए रखा है कि जहाँ चैन अमन है वही लोग है जो प्रगति कर सकते हैं इसलिए हमने हमारे ग्रुप का नाम अमन रखा है अमन ग्रुप में कितने लोग हुए आपके अमन ग्रुप में ऑफिशियली थ्री हंड्रेड के ऊपर मेंबर्स है क्या क्या कामगिरी होती है और अमन ग्रुप में अमन ग्रुप जो है वो पब्लिक के बीच में अमन को फैलाने के लिए तमाम सोशल एक्टिविटीज करता है और सोशल एक्टिविटीज ही करता रहेगा ब्लड कैंप में काफ़ी ताकत में लोग दिख रहे हैं और आप क्या अपील करना चाहते हैं ब्लड कैंप जो है उसका रखने का उद्देश्य हमारा ये था कि ब्लड जो है वो हर जीवन की जरूरियात है इंसानी फ्यूल है अब एक इंसान घर से निकलता है उसे पता नहीं होता उसका कब क्या हो जाने वाला है और कब उसे ब्लड की जरूरत पड़ जाएगी ब्लड किसी फैक्ट्री या इसकी ना तो खेती की जा सकती है तो इसीलिए जो हम अगर डोनेट करेंगे तभी लोगों तक ब्लड पहुंचेगा तो यही मानव सेवा समझ के हमने इस प्रोग्राम का आयोजन किया है सोशल मीडिया जो ग्रुप का लोगों ने प्रचार करें उनके जिन लोगों ने हमारा प्रचार किया है हमने तो एक आगाज़ किया था लेकिन ये आगाज़ को अंजाम तक पहुंचाने के लिए जिन लोगों ने हमारी मदद की है उनका तहे दिल से शुक्रिया कहूँगा मैं क्योंकि कोई भी प्रोग्राम कोई एक बंदे से सफल नहीं हो सकता उसके लिए लोगों की ज़रूरत पड़ती है और लोगों ने जिस तरह से प्यार दिया है अमन ग्रुप को उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ आज बंद अमन ग्रुप की तरफ से आप अमन का क्या पैगाम देना चाहते हैं अमन ग्रुप की तरफ से यही अमन का पैगाम देना चाहूँगा कि देश में शांति बनाए रखिए इंसानियत सबसे बड़ा धर्म है तो इंसानियत के धर्म के ऊपर चलिए और ये जो ब्लड डोनेशन है यही एक ऐसी जगह है कि जहाँ पर जात पात नाती भेदभाव किसी चीज़ को नहीं देखा जाता यही एक ऐसी जगह है कि जहाँ पर इंसान ज़िंदगी और मौत के बीच में झोले खाता है तो बस ब्लड के ज़रिए उसको बचाया जा सकता है